फन फैक्ट, स्पेस में मेटल को जोड़ने के लिए हमेशा हीट नहीं चाहिए। दैट्स कूल, राइट? यहाँ कोल्ड वेल्डिंग होता है। दो शाइनी मेटल पीसेस वैक्यूम में मिले, बूम, जुड़ गए। अर्थ पर एयर और मॉइस्चर मेटल को अलग रखती है। स्पेस में कोई बैरियर नहीं। स्पेस में एटम्स कंफ्यूज्ड, फर्क नहीं कर पाते। सो मेटल्स जस्ट स्टिक टुगेदर। इंजीनियर्स अलर्ट। इसीलिए बोल्ट्स और टूल्स पर स्पेशल कोटिंग और रोबोट्स यूज होते हैं। अगली बार स्पेस की बात हो, याद रखें, यहां मेटल भी रूल्स तोड़ सकती है। आउट ऑफ दिस वर्ल्ड।